सवाल नंबर 1, पहली रात में फ की आवाज आए तो क्या समझना चाहिए? आपका जवाब है, पत्नी ने खूब पिलवाया है। सवाल नंबर 2, लड़कियां मूठ मारती है तो क्या होता है? आपका जवाब है, चुदवाते समय चूत में दर्द कम होता है। सवाल नंबर 3, योनि में पहली बार लिंग कैसे डालना चाहिए? आपका जवाब है, धीरे धीरे डालना चाहिए। सवाल नंबर 4, किस मौसम में सेक्स करने से सबसे ज़्यादा मज़ा आता है? आपका जवाब है, सर्दियों के मौसम में। सवाल नंबर 5, सेक्स करने से लड़कियों का कौन सा अंग मोटा हो जाता है? आपका जवाब है, लड़की का पिछवाड़ा।